दौड़ के तो मारे तो पता ही नहीं चलता रुकना आता है क्या बोलूं कीडू क्या बोलूं Hey guys, welcome back to my channel and guys अभी मैं जस्ट जिम से आई, वर्कआउट किया और अभी हम चलते हैं। अरे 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 मैं सोचा वो नहीं दिख रहा, क्या बताएं, बटुक बना रहे हैं। दिस इज बुटुक एंड शी इज द कुक फॉर बुटुक। बना के भी कोई और सेल रोटी भी है। सेल रोटी पापा ने बनाया, पापा ने नहीं बनाया। शौक मैंने नहीं बनाया। आर यू बोली? Yes? बोली नहीं, मैं भोली हूँ। मैं भोली तेरी नहीं। बातें मान गई। मेरा भाई तेरी बातें मान गया, बातें मान गए। So guys, आज आपको बताएंगे बुटुक बनाने की रेसिपी। रेसिपी नहीं, अब टेक्निक। रेसिपी चली गई क्योंकि मैं लेट आई हूँ। हाथ गिलो करो ना, इसमें स्टिक करना ना। पहले हम करेंगे हाथ के लिए। दौड़ के तो मारे तो पता ही नहीं चलता रुकना। अब मतलब फिंगर टिप्स टर्न करना, फिंगर फटाफट करना चाहिए था ना। अभी फटाफट रोटी बस रेडी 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 हो गया। इधर ना फ्राई ना, इधर राउंड में गया गया। उसको मटर का बनता है, उसको कुरकुरा लगता है ना। अच्छे से मटर भी डाल सकते हैं। अबे मटर की दाल है, दूसरा अंदर मटर की दाल है। मटर की दाल भी होती है। अरे मटर, येलो वाली ये मटर की दाल है। हाँ हाँ, ये तीन में आया, वो मटर भी डाल सकती है। अरे यार मैं बता रही ना, मटर की दाल भी होती है। मटर होते हैं ना आंटी, मटर भी तो है ये। मुझे पता है ना मटर की दाल भी होती है। आज तक प्रैक्टिस कर थोड़ी देर। अब तो मेरे को आ गया बनाना। ऐसे लेना है गाइस, आपने इसको ऐसे करना, ऐसे करना, ऐसे करना, फेंक जाओ एक हाथ दूसरे हाथ पे। होते इसको मोटा मास अभी उनको दिख दिख गया ना, तो ये वाला ही क्या होगा, ये फोकस ना करे फिर तो कैमरा। ये दाल पता है। अच्छा, इसको मटर की दाल बोलते हैं। मतलब हम बोलते बाकी दुनिया में ये भी है ना, किसी की अपनी मतलब। हाँ, कोई कुछ बोलता है, कोई कुछ बोलता है, हम तो ये इनको कहा गया था गोल गोल बुटुक बना रहे, 6-8 US बना रहे ये भी तो हैं। बनाया है ये। नहीं 2 पर्ची। सो अभी मैं जाऊंगी पहले हॉस्पिटल। सो गाइस अभी मैं जाऊंगी हॉस्पिटल, मुझे काटनी है मम्मा के लिए पर्ची और फिर पता नहीं। देखो दिस इज सेल रोटी, ठीक है। ये है हमारे वहाँ की डिश, बहुत यमी होती है, ठीक है। तो चलो अभी हम चलते हैं हॉस्पिटल, मम्मी की स्लिप काटनी है। कल डॉक्टर जी आए नहीं तो आज दोबारा से काटनी पड़ेगी। चलो फिर चलें। चलो गाइस मैं आती हूँ, ठीक है। ज़्यादा मिस मत करना मुझे तब तक। बन के दिखा। बट वो बेटर Finally. है आपसे, क्या हुआ? आपसे बेटर बना रही बैटर मैं भी अच्छा बनाया था एक, अभी आगे फिर बनाती हूँ मैं, ठीक है। सो गाइस फाइनली वी रीच टू द हॉस्पिटल और अब मम्मी की पर्ची कटवाएंगे, उसके बाद हम फिर घर वापस जाएंगे। ओके, स्लिप इज डन। छोटा सा ही काम था तो वापस हम घर चलते हैं। ओके सो गाइस मैं तो वापस आ गई एंड स्टिल दीज पीपल आर डूइंग दिस एंड दिस। अच्छा चल बताइए सब हम क्यों कर रहे हैं, ये सब क्यों हो रहा है आज? यार मेरा कैफेटेरिया है यार,
आज इसका क्या मतलब प्रैक्टिकल है ना, तो आप गाइस से देख रहे ताम झाम इतना क्यों हो रहा है, क्योंकि इसका प्रैक्टिकल है और सामान ज़्यादा बनाना था, टाइम कम था, तो फिर हमने इसकी हेल्प करी थोड़ी सी। और ये बुटू टेस्टी है। देखो गाइस, जब हम अपने स्कूल टाइम पे थे, हम पढ़ते थे अपनी बुक्स में, कॉपीज़ में, है ना, मतलब उसमें लिखा होता था, हमें जो भी मैम पढ़वाते थे हम लिखते थे उसमें कॉपीज़ में, है ना, और पेपर टाइम हम वही पढ़ते थे, है ना। पर आजकल के बच्चे ये फ़ोन में पढ़ रहे हैं, ये रहा इनका नोट्स और ये रही इतना भी एडवांस नहीं बनना है। फिर भी कॉपी में लिखा नहीं है, लिखने की जरूरत एक दिन कहती पता नहीं कुछ बैग लेके जा रही थी ये, तो कुछ सामान हाथ में आ गया था ना, कहती यार बैग भारी हो रहा है ना, नोटबुक काट के रख दिए थे, तो सामान लेके चली। कहती कोई बात नहीं, पेज में लिख लूंगी वहां जाके। नोट बनाने के लिए नोटबुक लेके नहीं गई, बुक थी ना, पर बुक जो थी लिखना किस में था, और नोटबुक इधर छोड़ी चली गई। सिलेबस सारा कंप्लीट हो चुका था, नोट्स कुछ नहीं बनाने थे, नोट्स सारे पहले से बने हुए थे। फिर भी किसी सब्जेक्ट में लिखवा मैं दिखा दूंगी नोटबुक, मेरे पास सभी पड़ी है। तुम जा रहे हो बहुत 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 बहुत। देखिए बारिश होगी गाइस, बारिश मेरा इंतजार कर रही थी ना, मेरे ऐसे कदम पड़ा ना। नाली बारिश। इधर से जाओ, सीढ़ी बनाई ना हमने, खर्चा क्या सीढ़ी पे। मैट पे मैट भी है। ओके बाय बाय, टाटा। ओके थोड़ा बाय बाय। सो गाइस, अभी हम चलते हैं फिर अपना काम करने ऑफिस का। ऑल द बेस्ट। कर हर मैदान फतेह, इसका मेन्यू भी देख लो। बाय। तो खूब भी चली गई अब कॉलेज, मतलब जा रही है, और मैं भी अब नहा धो के फटाफट अपना काम स्टार्ट करेंगे ऑफिस का। गाइस ये अभी गई थी कॉलेज, अभी। और ये वापस भी आ गई। और तो कितने बजे गई थी कॉलेज? ये लेट गई थी कॉलेज भी, तू है ना, 9:30 बजे कॉलेज गई थी, और देखो 12:30 बजे वापस भी आ गई। गाइस प्रैक्टिकल था। जाती मत, ऑनलाइन दे देती। देख रहे हो, उड़ के आई है 9:30 बजे की, 12:30 बजे घर वापस। मेरे ना वर्ड्स बहुत लड़खड़ा जाते हैं आजकल। गाइस ये तोतले हो रहे हैं, तोतले हो रही हो, लगता है मैं तोतले। सो गाइस फाइनली है मेरा ब्रेक टाइम, और मिस रिया आई थी, टुनटुन मेरी, टुनटुन मौसी मुझे दे के गई है अभी मैगी, क्योंकि मम्मा अभी घर पे नहीं है। तो फिर अब मैं खाऊंगी मैगी, और उसके बाद फिर शुरू करेंगे दोबारा से अपना काम। ओके, सो तब तक के लिए चैनल को देखते रहिए, और वीडियोस को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करते रहिए गाइस। ओके, और अब जाके काम ख़त्म हुआ, और हम अब इतना सुहावना मौसम देख रहे हैं। गाइस आज के लिए इतना ही था, क्योंकि हम कुछ ज़्यादा शूट कर नहीं पाए आज, क्योंकि सब बिजी थे इधर उधर है ना। तो उसके बाद मैं और खबू मार्केट भी गए थे, तो उसमें भी हमें टाइम लग गया काफ़ी। तो फिर आज का व्लॉग हमारा इतना ही है, तो यहीं पे हम उसको एंड करते हैं। तो अगर आपको हमारा व्लॉग अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल, एंड मिल लीजिए अपनी फेवरेट स्टार किड्स से। स्टार मैं तो किड है ना, मेरी स्टार मैं तो किड, सब तो किड नहीं है। क्या होता है? क्या बोलूं, कीडू? क्या बोल खिडू? तो एक तो इन लोगों का ना मैंने देखा, वैसे वो क्या कहते हैं उसको, इज्जत रास नहीं आती है इसको। बाप अभी नाच के दिखाई देखा, ये देखा देखो माइजू मारा इसने, देख लो। इसकी मम्मा कहते कि बड़ों को नहीं मार दो, ये हम पे ही बड़े गाइस अभी ना करके बड़ा वाली हरकतें भी किया करो। तो गाइस इसका स्टेप भी होता है, ऐसा तो बिल्कुल नहीं है। आप नहीं कह रहे ये तो गाने में था कोई। यहाँ से दिखाओ ना आपको, था, दिखा के वो गाना यार, ये गाने का स्टेप था वो।
वो अपनी कोरियोग्राफी करनी है, हमें अपनी कोरियोग्राफी करनी चाहिए। तो तेरा बताओ डांस वाला। ये हमारे सबसे सिंसियर बच्चा इस घर का, और मैं मजाक कर रही थी, बिल्कुल सिंसियर नहीं। तो गाइस ये नोकझोंक हमारी ऐसे चलती ही रहेगी। तो गाइस चलो तो गाइस आज का व्लॉग हम यहीं पे खत्म करते हैं। अच्छा वैसे वो सब तो कैमरे के लिए बहुत यार है। इतना प्यार है ना, क्या ही बताए, है ना। चलो बोलो। चौथी बार बोलने लगी हूँ। सो गाइस आज का व्लॉग हम यहीं पे खत्म करते हैं। और अगर आपका व्लॉग अच्छा लगा है तो लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब हमारे चैनल। ये व्लॉग हमारा छोटा सा होगा, पर छोटा सा जैसा भी आप देखिए और उसको देख बहुत के प्यार दीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। और टाटा, फिर सी यू नेक्स्ट व्लॉग में। ओके सब्सक्राइब बाय बाय।